आज ये एक पार्सल आया है, आप देख सकते हैं कितना बड़ा पार्सल है। ये फेबल द्वारा ऑर्डर किया था हमने, ये डिलीवरी द्वारा डिलीवर्ड किया है। इसका प्राइस देख सकते हैं 500 रुपीज़ और ये डिलीवरी द्वारा डिलीवर्ड किया है। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं कैसी क्वालिटी दिखती है। ये हमने 195 रुपीज़ में ऑर्डर किया था, देख सकते हैं आप। ये इसमें देख सकते हैं बॉक्स भी यहाँ पे इस तरीके से आप ऑल इन द इंस्टेंट और ट्रू एलिमेंट्स का ये 900 ग्राम का देख सकते हैं आप। यहाँ पर इसकी क्वालिटी भी देख सकते हैं इसमें। ये 195 रुपीज़ देख सकते हैं आप यहाँ पर भी। ये 1/12/2021 पैकेजिंग डेट है। 900 ग्राम वेट है। चलिए इसको देखते हैं, इस तरीके का है ये। इसमें आप देख सकते हैं ट्रू एलिमेंट्स हैं 900 ग्राम का। अगर आपको इसी तरह की लूट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में